നമസ്കാരം. ആദ്യമായിട്ട് ഈ ചാനൽ കാണുന്നവർ ഈ അസുഖക്കാരൻ്റെ പാട്ടിന് സബ്സ്ക്രൈബ് ചെയ്യുക, ലൈക്ക് ചെയ്യുക, കമൻറ്റ് ചെയ്യുക. എങ്കിൽ തുടങ്ങാം. ഓക്കെ. बैठो न दूर हमसे, देखो कफा न हो। बैठो न दूर हमसे, देखो कफा न हो। किस्मत से मिल गए हो, मिलके जुदा न हो। किस्मत से मिल गए हो, मिलके जुदा न हो। मेरे क्या पता है होता है भी ये जमीन से फिर कभी आसमान मिल गया, आसमान मिल गया। तुम जो मिल गए हो तो ये लगता है जहाँ मिल गया, ये जहाँ मिल गया। एक फटके हुए राही को कारोबार मिल गया। तुम जो